चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। 7 के घाते 95 माइनस 3 के घाते 58 में इकाई का अंक क्या होगा। ठीक है, तो आप यहाँ देख रहे हैं 95 को आप 4 से डिवाइड करिए। 4 दूनी 8, 1 उतारी आए 5 और 4 तिहाई 12, 4 तिहाई 12, 3 15। ठीक है, रिमाइंडर 3 आ गया। तो इसको हम कितना लिख सकते हैं, 7 के घाते 4 होल घात 23 इंटू 7 के घात 3। ओके, तो यहाँ पे 7 के घाते 4 का यूनिट प्लेस 1 आता है, तो 1 रेज़ टू पावर 23 इंटू 7 का, जब 7 का क्यूब निकालेंगे तो कितना आएगा 343, यानी 343 का यूनिट प्लेस वैल्यू 3 होगी। ठीक है, तो 3 1 जा 3, तो यूनिट प्लेस वैल्यू 3, यानी इसका यूनिट प्लेस वैल्यू 3 आएगी। ठीक है, अब चलो इसको निकालते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, 58 को हम डिवाइड करेंगे 4 से, 4 एकम 4। ठीक है, 1 आया, 4 चौक 16। ठीक है, यहाँ पे रिमाइंडर 2 आ जाता है। ठीक है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 3 रेज़ टू पावर 4 होल पावर 14 इंटू, जो यहाँ पे होता है वो बेस यहाँ पे भी उसी को लिखा जाएगा। ठीक है, 3 रेज़ टू पावर 2 हो जाएगा। अब 3 के केस में क्या होता है, यूनिट प्लेस हमेशा 1 आती है। ठीक है, तो 1 आएगी, तो 1 रेज़ टू पावर 14 इंटू 3 त्रिकाई 9, यहाँ 9 आ जाएगी। ठीक है, इनको आप सॉल्व करें कितना आ जाएगा 9, तो यहाँ पे यूनिट प्लेस वैल्यू 9 आ जाएगी। ठीक है, जब 9 आ जाएगी तो आप इसको 3 माइनस 9 करेंगे, तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये छोटी संख्या है, तो आप इसको 13 कंसीडर करेंगे, 13 माइनस 9 करेंगे। ठीक है, 13 माइनस 9 करेंगे तो 4, तो आपका आंसर 4 आ जाएगा। ठीक है, तो आपका राइट आंसर कितना होगा, 4 होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा 4। चलिए अगला क्वेश्चन करिए। 4137 रेज़ टू पावर 754 का यूनिट प्लेस क्या होगा। ठीक है, यूनिट प्लेस वैल्यू आपको निकालनी है। ठीक है, यूनिट प्लेस वैल्यू निकालने के लिए आप यहाँ देख रहे हैं 7 है, इसलिए आप जो पावर है, पावर को आप डिवाइड करिए 4 से। 4 से पावर को डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 754 डिवाइड बाई 4, 4 एकम 4, 3 7 5, 4 8 32, 3 35, 4 8 32। ठीक है, 2, यहाँ रिमाइंडर कितना आ जाता है, 2 आ जाता है। तो आप इसको कितना लिखेंगे, आप सिर्फ यूनिट प्लेस वैल्यू ही लिखेंगे। 7 है यूनिट प्लेस वैल्यू, तो 7 रेज़ टू पावर 4 होल पावर 188। ठीक है, और इनटू में जो रिमाइंडर आया है, तो रिमाइंडर को भी 7 के साथ 2 के साथ कर देंगे। ठीक है, अब ये 1 होता है, तो 1 रेज़ टू पावर 188 इंटू 7 7 49 की 9, तो 9 एकम 9 आ जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर 9 होगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे राइट आंसर 9 होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। क्वेश्चन नंबर 8, इसका यूनिट प्लेस वैल्यू पहले निकालेंगे, फिर इसका यूनिट प्लेस वैल्यू निकालेंगे, और फिर इसका यूनिट प्लेस वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, फिर आपस में सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो देखिए हमने क्या बताया था 4 के केस में, तो देखिए 4 यहाँ पे क्या है, 4 के केस में तो यहाँ इसका आ जाएगा 4, इसका 4 आएगा, इसका कितना आएगा, 5 के केस में चेंज नहीं होता तो 5 ही आ जाएगा, और इसके केस में 1 ही आ जाएगा, तो 4 पंचे 20, 20 एकम 20 यानी 0 आ जाएगा। ठीक है, इसका यूनिट प्लेस वैल्यू 0 आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट, चलिए फ्रेंड्स इसको बताइए, प्रथम अभाज्य संख्या कौन सी है। प्रथम अभाज्य संख्या कौन सी है, तो अभाज्य संख्या क्या होती हैं, अभाज्य संख्याएं जिसे हम प्राइम नंबर बोलते हैं। ठीक है, प्राइम नंबर ऑलवेज स्टार्टिंग फ्रॉम 2 टू 2 से स्टार्ट होती हैं, ऑलवेज ग्रेटर देन 1 होती हैं। ठीक है, तो 2 हो गई, 3 हो गई, 5 हो गई, 7, 11, 13,
17, 19, 23 एंड सो ऑन। इस तरह से इसे प्राइम नंबर बोलते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पे बोल रहे प्रथम अभाज्य संख्या कौन सी है, तो प्रथम अभाज्य संख्या ये होगी 2। तो यहाँ पे सी इज राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं प्रथम 5 अभाज्य संख्याओं का योग कितना होगा। अब प्रथम 5 अभाज्य संख्याओं का योग आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो प्रथम 5 अभाज्य संख्या आप सबसे पहले लिख लीजिए, तो कितनी होगी 2, 3, 5 और 7, और एक और लिख लीजिए 11। ओके, 11 हो गई। अब इनका आप यूनिट प्लेस वैल्यू जोड़ लीजिए, 7 1 8, 8 5 13, 13 14 15 16 17 18 की 8, यानी 2 प्लेस में है तो 18 की 8 लिख लीजिए, कैरी लिख लीजिए, और यहाँ पे कितना आ जाएगा 2 आ जाएगा। ठीक है, तो 28 इज योर आंसर, डी इज राइट आंसर। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। 50 से छोटी अभाज्य संख्याएं कितनी हैं। अब 50 से छोटी आपको अभाज्य संख्याएं कितनी हैं। ठीक है, ये हमने जब कॉन्सेप्चुअल क्लास को पढ़ाया था सब वहाँ पे डिटेल में डिस्क्राइब किया था। ठीक है, आप उन्हें देख लीजिएगा, जो बच्चे नहीं देखे हैं तो, और जो देख लिए हैं उनके लिए तो बहुत आसान ही होगा। इसका राइट आंसर ऐसे ही है, 15 इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अब चलिए हम एक बार जल्दी से आपको बता देते हैं वो संख्या कौन कौन सी होगी। 50 से छोटी अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी होगी। 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 और लास्ट में 47। ठीक है, ये 15 क्या है हमारे प्राइम नंबर्स हैं। ठीक है, 50 से छोटी। ठीक है, तो राइट आंसर 15 होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अभाज्य संख्या है। अब इसमें आपको अभाज्य संख्या निकालना है। कौन सी अभाज्य संख्या है, देखिए ये 11 से डिविजिबल है तो अभाज्य तो नहीं होगी, अभाज्य यानी प्राइम नंबर। ठीक है, तो प्राइम नंबर ये नहीं है, ये भी प्राइम नंबर नहीं है, ये 9 से डिविजिबल है, और ये 3 से डिविजिबल है, ये 9 से डिविजिबल है, और ये नंबर ये प्राइम नंबर है, ये किसी से भी नहीं कटती है। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। इसको बताइए फ्रेंड्स, इसका आंसर बताइए आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अभाज्य संख्या नहीं है। अब इसमें देखना है अभाज्य संख्या नहीं है, कौन सी अभाज्य संख्या नहीं है। ये देखिए, ये अभाज्य संख्या है, बिल्कुल है। ये देखिए, ये अभाज्य संख्या नहीं है। ठीक है, क्योंकि ये 7 से डिविजिबल हो रही है, देखिए ना, 7 2 9 21 है ना, तो ये इसका आंसर राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, डी इज राइट आंसर। बाकी ये कोई भी किसी भी नंबर से डिविजिबल नहीं होती हैं, लेकिन ये डिविजिबल हो जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अभाज्य है। अब इसमें अभाज्य संख्या आपको बताना है। तो चलिए अभाज्य संख्या होती क्या है, प्राइम नंबर्स, ऐसी संख्याएं जो 1 और इटसेल्फ के अलावा किसी भी संख्या से कटती नहीं है, किसी भी संख्या से विभाज्य नहीं होती हैं, वो अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, तो देखिए ये 7 एकम 7, 7 4 11 49, ये 7 से डिविजिबल है। ये संख्या को देखिए 7 1 8, ये 11 से डिविजिबल है। इस संख्या को देखिए, ये किससे डिविजिबल है, 13 एकम 13, और 13 9 117, ये 13 से डिविजिबल है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। अब ये पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अभाज्य है, तो ये सारी भाज्य संख्याएं हैं, क्योंकि ये कहीं न इनके कोई ना कोई एक फैक्टर निकल के आ रहे हैं, इसलिए ये भाज्य संख्याएं होगी। इसलिए इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। ठीक है, हियर योर आंसर विल बी डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 15 को देखिए। निम्नलिखित में से अभाज्य संख्या कौन सी है। ठीक है, फर्स्ट को देखते हैं, 161। अगर इसमें हम 7 से डिवाइड करते हैं तो कितना, 7 दूनी 14, 14 2 16, 7 3 21, ये 7 से डिविजिबल है।
ये संख्या को अगर 13 से डिवाइड करें तो कितना आएगा, 13 दूनी 26, ज़्यादा हो गया, 13 कम 13 और 9 13 सतह 96, ये 13 से डिविजिबल है। और ये नंबर 373 इसको भी छोड़ देते हैं और ये नंबर देखते हैं, ये नंबर कितने होगा, ये 19 से डिविजिबल है। ठीक है, ये 19 से डिविजिबल है, तो ये संख्या किसी से भी डिवाइड नहीं होती है। ठीक है, जब आप अभ्यास करेंगे, कई सारे प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर लेंगे तो आपको एनालाइज हो जाएगा, आपको फील होगा कि ये संख्याएं अभाज्य हो सकती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे 373 इज़ ए प्राइम नंबर। ठीक है, तो योर आंसर विल बी सी। यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 3 अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? सबसे छोटी आपको 3 अंकों की अभाज्य संख्या बताना है। 3 अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी, 100। ठीक है, 3 अंकों की सबसे छोटी संख्या 100 होगी। और अभाज्य संख्या की जब बात कर रहे हैं तो हम इससे इंक्रीज करते हैं तो 101। ठीक है, 101 जो कि एक क्या है, अभाज्य संख्या है। ये ऑप्शन पर नहीं दी गई है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, 101 3 अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या होगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 17वां नंबर क्वेश्चन देखिए और इसे सॉल्व करने की कोशिश करिए। यदि ए तथा बी दो विषम संख्याएं हों, निम्न में से कौन सी संख्या एक सम संख्या होगी? अगर ये देखिए ए और बी दो क्या हैं, ए और बी दो विषम संख्या हैं, यानी क्या है, ऑड नंबर्स हैं। ठीक है, ये तो ऑड नंबर्स हैं, तो इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन सही होगा आपको ये बताना है। ठीक है, कौन सा कॉम्बिनेशन सही होगा, आप इसे सॉल्व करिए फ्रेंड्स, बताइए। देखिए ऑड हैं तो ऑड संख्याएं क्या होती हैं, जैसे एक ले लीजिए, हम एक इसके एग्जांपल से समझा देते हैं, 1 3। ठीक है, आप इसको ऐड करिए तो कितना आएगा, 4 आएगा। ठीक है, अब 3 + 5 लेंगे तो 8 आएगा। ठीक है, इसी प्रकार से 9 + 3 लेंगे तो 12 आएगा। ठीक है, इस तरह से आप देख रहे हैं कि ऑड संख्याएं, जो भी ऑड संख्या चाहे कोई भी ऑड संख्या अगर आप ऐड कर रहे हैं तो हमेशा जो रिजल्ट आ रहा है इवन में आ रहा है। ठीक है, कितना आ रहा है, इवन में आ रहा है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यदि ए तथा बी दो विषम संख्याएं हों तो निम्न में से कौन सी संख्या एक सम संख्या होगी? तो सम संख्या कौन सी होगी, ए प्लस बी इज योर राइट आंसर। ठीक है, ए प्लस बी जब करेंगे तो हमेशा सम संख्या आएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 18 नंबर का क्वेश्चन करिए। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी प्राकृत संख्या का वर्ग नहीं हो सकती? अब इसमें किसी प्राकृत संख्या का वर्ग नहीं हो सकती, ये कैसे आप अनुमान लगाएंगे? तो वर्ग के लिए आप देखिए, जब हम वर्ग का सेशन लेंगे उसमें और अच्छे से आपको समझाएंगे। फिलहाल यहाँ पे हम थोड़ा डिस्क्राइब कर रहे हैं कि 2 3 7 8 अगर किसी भी नंबर के लास्ट में ये डिजिट आपको देखने को मिलेंगी तो ये क्या होती हैं, पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं होती हैं। ठीक है, तो देखिए किसी संख्या के बीच में है ऐसा, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 6 है, तो योर राइट आंसर इज डी। ठीक है, क्योंकि 2 है, क्योंकि किसी भी संख्या के यूनिट प्लेस पे अगर ये नंबर्स मिलते हैं 2378 जो कि एक मोबाइल नंबर की तरह याद रखिए, तो वो संख्या पूर्ण वर्ग नहीं होती है। ठीक है, तो डी इज़ राइट आंसर 18 का। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी प्राकृत संख्या का वर्ग नहीं हो सकती? सेम कॉन्सेप्ट इसमें भी आपको लगाना है, आप ध्यान रखिए। 2 3 7 8 देखिए किन्हीं की यूनिट प्लेस पे अगर ये नंबर है तो वो पूर्ण वर्ग नहीं होगी। देखिए 4 है, हो सकती है, 7 है, ये नहीं होगी, 1 5 सब हो सकती है, लेकिन ये संख्या नहीं हो सकती, तो सी इज़ योर राइट आंसर। ठीक है, तो 19 का यहाँ पे कितना हो जाएगा, 19 का सी। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 20 यदि संख्या 517 स्टार 324 पूर्णतः 3 से विभक्त हो तो स्टार के स्थान पर कौन सा अंक आएगा? ठीक है, छोटे से छोटा अंक क्या होगा, और छोटे से छोटा अंक आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए आपको फ्रेंड्स क्या होगा, 3 से विभाज्यता का नियम आपको पता होना चाहिए, यानी डिविजिबिलिटी ऑफ 3।
ठीक है। तो देख लेते हैं इसमें नंबर, देखिए 4 2 6, इनको जोड़ेंगे तो 6 आएगा आप, और 3 भी जो 3 के मल्टीपल में अगर आती हैं संख्याएं तो आप उनको एलिमिनेट करते जाइए। 4 2 6 एलिमिनेट कर दीजिए, 3 भी 3 से डिविजिबल है, एलिमिनेट कर दीजिए, और यहाँ पे 5 1 6 इसको भी एलिमिनेट कर दीजिए। अब देखिए 7 और स्टार के साथ साथ में क्या ऐसे कम से कम जोड़ दिया जाए जो 3 से डिविजिबल हो जाए। 7 1 8 गलत, 9 यानी 2 जोड़ दिया जाए, ठीक है। कम से कम 2 जोड़ने पर 3 से डिविजिबल हो जाएगा, 7 2 9 हो जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर 2 हो जाएगा, ठीक है। डिविजिबिलिटी के रूल के अकॉर्डिंग ये सवाल सॉल्व हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, यदि संख्या 4 8 1 स्टार 6 7 3 पूर्णतः 9 से विभक्त हो तो स्टार के स्थान पर छोटे से छोटा कौन सा अंक आएगा, ठीक है। तो आप सभी को इनको ऐड कर लीजिए, और इनका एडिशन जितना भी आता है उनमें वह छोटी से छोटी संख्या इंक्लूड करिए जो पूर्णतः 9 से डिविजिबल हो जाए, ठीक है। तो आप इन्हें काउंट करिए, 8 4 12 12 1 13 13 6 19 13 6 19 19 7 कितना हो जाएगा 26, और 26 3 29, ठीक है। तो 29 में अब देखिए 29 में ऐसा क्या छोटी से छोटी संख्या इंक्लूड कर दी जाए, ये 7 को इंक्लूड करने पर 36 आ जाएगा जो कि 9 से डिविजिबल है। तो यहाँ पे स्टार की जगह पे आएगा 7, ठीक है। 7 यहाँ पे प्लेस करने पर ये पूर्णतः ये संख्या 9 से डिविजिबल हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी इज राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें देखिए 11 से विभाजित होने के लिए कौन सा छोटा से छोटा अंक यहाँ पे सूटेबल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 11 से कटने का रूल क्या होता है, अल्टरनेट यूनिट का आप एडिशन करिए। 9 अल्टरनेट यूनिट होगी 9 2 5 और 6। तो यहाँ पे लिख लीजिए 9 2 5 और 6, ठीक है। इनको ऐड कर लीजिए। फिर इनके बाद 1 7 स्टार, 1 7 प्लस, ठीक है। स्टार को आप रहने दीजिए, स्टार की जगह पे आप एक्स मान सकते हैं, कुछ भी मान लीजिए, ठीक है। उसको मैं बता दूंगा। चलिए इनको जोड़िए, 9 2 11 11 5 कितना 16 16 6 22, ठीक है। अल्टरनेट डिजिट का सम 22 आया है। यहाँ पे देखिए दूसरे अल्टरनेट का कितना आया है, यहाँ पे 1 प्लस था ना, तो 8 आया है, ठीक है। तो 8 आया ना, 8 प्लस एक्स। तो आप बताइए 8 में ऐसी कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दिया जाए जिससे इनको माइनस करने पर उनका जो रिज़ल्ट आए वो 11 से क्या हो, डिविजिबल होना चाहिए। तो 8 3 11, 8 3 11, 8 2 10, ये नहीं सही बैठ रहा है, 8 1 9 भी नहीं बैठ रहा, 8 5 13, यानी 8 3 11, 11 को अगर माइनस करूँगा तो 11 रिजल्ट आएगा जो कि ये पूर्णतः 11 से डिविजिबल है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार की जगह पे 3 आएगा, कितना आएगा ए। तो योर आंसर विल बी ए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यदि संख्या इतने को पूर्णतः 8 से विभक्त हो तो स्टार के स्थान पर छोटी से छोटा कौन सा अंक आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस नंबर को देखिए ध्यान से, 8 का डिविजिबिलिटी रूल आपको पता होगा। 8 से कोई संख्या कब कटती है, जब 3 यूनिट्स लास्ट की 3 अंक अगर 8 से पूर्णतः डिविजिबल होते हैं तो वो संख्या 8 से पूर्णतः डिविजिबल होती है। यानी यहाँ पे 6, कोई भी यहाँ पे नंबर आप चेक कर लीजिए, ठीक है। 3 रख के देख लीजिए, सी नंबर को रख के देख लीजिए, और यहाँ पे 2। अब इसमें 8 से इसको डिवाइड कर दीजिए, 8 सते 56, 8 9 72, ठीक है। 8 9 72 कट गया, यानी यहाँ पे राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। इस यहाँ पे 3 आएगा, ठीक है। तो 632,
जो कि लास्ट की 3 डिजिट 8 से डिविजिबल हो जाएंगी, तो ये पूरी नंबर 8 से डिविजिबल हो जाएगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। संख्या इतने को 72 से विभक्त हो तो स्टार का न्यूनतम मान क्या होगा। ठीक है, इस स्टार की जगह पे क्या होगा। इसके लिए आपको देखिए, इसको आपको स्प्लिट कर लेना है। 72 को हम क्या कर लेंगे, 9 8 72। ठीक है, इस तरह से कर लेंगे। अब ये संख्या क्या होनी चाहिए, 9 से भी कटनी चाहिए और 8 से भी कटनी चाहिए। ठीक है, तो आप इनको इंडिविजुअल 9 से कटने के लिए आप देख लीजिए क्या इसमें रिक्वायरमेंट होगी। 9 से कटने के लिए 3 भी ज़रूरी है, क्योंकि इसके अंदर 3 भी है, तो 3 से कटेगा क्या, देखिए इनमें 4 2 6 एलिमिनेट करिए, 3 को एलिमिनेट करिए, 7 5 12 को एलिमिनेट करिए। यानी यहाँ पे जो संख्या है जो 3 से कटने वाली है, तो ये संख्या 3 से कटेगी, यानी सी इज़ राइट आंसर। ठीक है, यहाँ पे आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा, सी विल बी योर राइट आंसर। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 4456 में छोटी से छोटी संख्या क्या जोड़ी जाए कि योगफल 6 से पूर्णतः विभक्त हो जाए। ठीक है, अब यहाँ ये इसमें कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दिया जाए कि योगफल जो है तो 6 से पूर्णतः विभक्त हो जाए। सिक्स। ठीक है, अब इसको डिवाइड बाई 6 कर दीजिए। 6 सत्ते 42, 2 आएगा, यहाँ पे 5 आएगा, 6 चौको 24 आएगा, 1 आएगा, यहाँ पे 5 आ गया, सॉरी ये 6 है तो 6 आएगा, और 6 दूनी 12, 4 16, यहाँ रिमाइंडर 4 आ गया। ठीक है, रिमाइंडर 4 आ गया, तो अभी तो संख्या जो होगी आपको रिक्वायर्ड संख्या क्या होगी, ये 6 में से ये 4 को माइनस कर दीजिए। ठीक है, 6 में से 4 को जैसे ही माइनस करेंगे तो 6 - 4 बराबर 2, तो आपका राइट आंसर 2 होगा। ठीक है, तो सी इज़ योर राइट आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, सी इज़ योर राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। 6 अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो 111 से पूर्णतः विभक्त हो। इसके लिए आप क्या करेंगे, 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, तो 1 लगा के यहाँ पे 5 जीरो लगा लीजिए। ये 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या हो गई। ठीक है, अब इसको आप डिवाइड कर दीजिए किससे, 1 1 1 से। जैसे डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम्स जाएगा, 9 टाइम्स जाएगा, है ना। तो यहाँ पे 999 आएगा, 999, तो यहाँ से कितना आएगा, 1 आएगा, यहाँ पे 00। ठीक है, यानी इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ 100 ज़्यादा हो रहा, तो आप इसमें घटा दीजिए। 111 में 100 घटा दीजिए तो कितना आएगा, 111 - 100 बराबर 11। यानी ये 11 जो है, 11 को आप ऐड कर दीजिएगा इसमें, वही छोटी से छोटी संख्या हो जाएगी, यानी 5 जीरो लगा लीजिए प्लस 11 कर लीजिए। ठीक है, तो कितना आ जाएगा, 1,11,000, 1,11,000, ये सी इज़ योर राइट आंसर। ठीक है, 1,11,000। ठीक है, तो 26 का क्या हो जाएगा, सी। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ज़रूर बताइए। अगर किसी प्रकार का डाउट हो तो आप कमेंट्स में शेयर करें। ठीक है, और अधिक वीडियो के लिए अगली वीडियो हमारी होगी स्क्वायर रूट्स। किसी भी स्क्वायर रूट्स को आप चुटकियों में निकाल पाएंगे, ऐसे वीडियो नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे। थैंक यू सो मच।